जैसे जैसे मौसम में बदलाव होते हैं तो ठीक वैसे ही हमें कोई ना कोई बीमारी हमें अपना शिकार बना ही लेती है। लेकिन आज हम बात करने वाले हैं खांसी के बारे में। जी हाँ, खांसी एक ऐसी समस्या है जो एक बार हो जाए तो फिर रोगी का जीना हराम कर देती है और इसी की वजह से हमें कफ की समस्या भी होने लगती है। अब अगर बात कफ के बारे में हो रही है तो कफ एक ऐसी समस्या है जो किसी को भी कभी भी हो सकती है। खांसी बच्चे, बूढ़े, जवान, स्त्री या पुरुष सभी को कभी भी हो सकती है। इतना साधारण से लगने वाला ये रोग किसी न किसी उम्र में सबको तंग कर चुका होता है। वास्तव में देखा जाए तो खांसी कोई रोग नहीं है बल्कि दूसरे रोगों का सिम्टम्स होता है। ये सर्दी, जुकाम, वायरल इन्फेक्शन, जीवाणु के संक्रमण, पॉल्यूशन, निमोनिया, तपेदिक, दमा, प्लूरिसी, फेफड़ों की खराबी आदि रोगों में हुआ करती है। मुख्य रूप से ये सूखी, तर, बलगम वाली खांसी और दौरे के रूप में उठने वाली खांसी होती है। तो आज की इस वीडियो में हम आपको खांसी की अचूक दवाओं के बारे में बताएंगे जो बिल्कुल सुरक्षित हैं और आप इन घरेलू और आयुर्वेदिक नुस्खों को अपनाकर खांसी की समस्या से आसानी से छुटकारा भी पा सकते हैं। तो आइए जानते हैं। नंबर 1, सबसे पहले तो आपको बता दें कि खांसी जैसी समस्या से निजात पाने के लिए आप काली मिर्च का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। गाय के दूध से बना घी और उसमें काली मिर्च डालकर हल्की आंच पर गर्म करें। फिर इसमें पिसी हुई मिश्री मिलाएं और उसमें से काली मिर्च निकाल कर खा लें। इस खुराक को 2-3 दिन लगाकर खाने से खांसी में आराम मिलेगा। नंबर 2, सेंधा नमक भी खांसी से निजात दिलाने में बेहद योगदान निभाता है। इसके लिए सेंधा नमक की डली को आंच पर अच्छे से गर्म कर लें। जब नमक की डली लाल हो जाए तो आधा कप पानी में डालकर बाहर निकाल लें। फिर सोने से पहले उस पानी को पिएं, इससे खांसी बंद हो जाएगी। नंबर 3, सूखी खांसी को ठीक करने में हल्दी भी काफ़ी अहम योगदान निभाती है। इसके लिए आधा कप पानी को उबालें, उसमें 1 छोटा चम्मच हल्दी और 1 छोटा चम्मच पिसी काली मिर्च का मिक्सअप कर लें। आप चाहे तो इसमें दालचीनी की 1 छड़ी भी डाल सकते हैं। इसे उबालें और फिर से इसे धीरे धीरे तब तक पिएं जब तक कि आराम न मिल जाए। क्योर एंड हेल्प डेस्क से रिजवान खान की रिपोर्ट।